खांसी चाहे सूखी हो चाहे तर हो, भुनी हुई फिटकरी ले लीजिए 10 ग्राम। देसी खांड मिलाइए 100 ग्राम। दोनों को पीस के बारीक आपस में मिला लो और बराबर मात्रा में 14 पुड़िया बना लो। सूखी खांसी में 125 ग्राम दूध के साथ पुड़िया नित्य सोते समय ले लो और गिल्ली खांसी में 125 ग्राम गर्म पानी के साथ पुड़िया नित्य सोते समय ले लो। अब आप कहेंगे भुनी हुई फिटकरी कैसी होती है, तो फिटकरी कैसे भूनते हैं, उसका कैसे खील बनाते हैं, वो विधि सुन लो। फिटकरी ले लीजिए, उसे पीस के लोहे की कढ़ाई में या तवे पर रख के आग पर चढ़ा दो। वो फूल के चक्कू से हिलाते रहो, फूल के पानी हो जाएगी। जब सब फिटकरी पानी हो जाए तो नीचे की तरफ से खुश्क होने लगेगी, तब उसी समय आंच तनिक से कम कर दो और किसी छुरी आदि से उसे उल्टा दो। फिर आंच तनिक से तेज कर दो ताकि इस तरह नीचे से भी खुश्क हो जाए। फिर इस खुश्क फूली हुई फिटकड़ी का चूर्ण बनाकर रख लो। इस तरह फिटकड़ी को फुला कर खील करके शुद्ध कर लिया जाता है। यह भुनी हुई फिटकड़ी कई रोगों में सफलतापूर्वक बिना किसी हानि के उपयोग होती है। इससे पुरानी से पुरानी खांसी 2 सप्ताह के अंदर दूर हो जाएगी। साधारण दमा भी दूर हो जाएगा। गर्मियों की खांसी के लिए तो विशेष लाभप्रद है और हानि रहित, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, सफल प्रयोग है। एक विकल्प और बता देता हूँ, काली मिर्च और मिश्री बराबर मात्रा में पीस लो। इसमें इतना ही देसी घी मिला लो कि गोली सी बन जाए, जैसे मटर का दाना। एक एक गोली दिन में 4 बार चूस लो। हर प्रकार की खांसी या तर या सूखी दूर हो जाएगी। पहली गोली चूसने से ही लाभ महसूस होगा। खांसी के अतिरिक्त ब्रोंकाइटिस, गले की खराश, गला बैठना सब में लाभदायक है। काली मिर्च बहुत बारीक पिसी हुई हो, मैं तीसरा विकल्प दे रहा हूँ। काली मिर्च बहुत बारीक पिसी हुई हो, 4 गुना गुड़ में मिला के आधा ग्राम की गोलियां बना लो। दिन में 3-4 गोलियां चुसो, हर प्रकार की खांसी दूर हो जाएगी। यदि संभव ना हो तो मुनक्खा के बीज निकाल के इसमें काली मिर्च रख के चबा लो, मुंह में रख के सो जाओ। 5-7 दिन में खांसी आराम हो जाएगा। सहायक उपचार दे देता हूँ एक और भी। सुबह स्नान करने के समय शरीर पर पानी डालने से पूर्व कुछ दिन सरसों के तेल की कुछ बूंद हथेली पर रख के, एक बूंद उंगली से एक नथुने से और दूसरी बूंद दूसरे नथुने में सूंघो, तो खुश्की से होने वाला सिर दर्द ठीक हो जाएगा। इस क्रिया से जो जोर की आवाज के साथ खांसी उठती है, उसमें असतित आराम मिलेगा। यदि, अब मैं चौथा आपको विकल्प दे रहा हूँ, यदि गुदा में दिन में 3-4 बार सरसों का तेल चुपड़ दो तो हर प्रकार की खांसी दूर हो जाएगी। विशेषकर बच्चों के लिए बहुत लाभप्रद है। अब मैं और विकल्प दे रहा हूँ, तरवाली भी, तरवाली खांसी के लिए बलगमी खांसी बोलते हैं। अदरक का रस, अदरक को पीस के कपड़े में निचोड़ दो, रस निकल जाएगा और शहद बराबर मात्रा में मिला लो। एक एक चम्मच की मात्रा में मामूली गर्म करके दिन में 3-4 बार छटाओ। 3-4 दिन में कफ वाली खांसी ठीक हो जाएगी। बच्चों की सर्दी खांसी में इस मिश्रण को 1-2 उंगली में जितना आ जाए दिन में 2-3 बार चटा दो, 2-3 दिन में आराम मिल जाएगा। अब यदि किसी को नजला जुकाम हो गया है या बुढ़ापे में कमजोरी से दमा उठता है, तो इसे थोड़ा सा गर्म कर लो, 8 दिन पिला दो, दमा खांसी मिट जाएगी। श्वास प्रणाली के रोगों के अतिरिक्त अंडकोश के वात विकार और उदर रोग भी अच्छे होंगे। अरुचि मिट के भूख लगती है, गला बैठ जाने पर ऐसे तनिक गर्म के करके दिन में 2 बार पिला दो तो बंद गला और जुकाम ठीक हो जाएगा। सर्दियों के मौसम में इसका सेवन विशेष उपयोगी है। परहेज क्या है? परहेज जुकाम में खांसी का, जुकाम खांसी के अंदर कोई परहेज है तो दही का, केले का, बर्फ का, चावल का, ठंडे और तले हुए पदार्थ का। अब यदि किसी को रात को खांसी चलती है तो एक बहेड़े के छिलका का टुकड़ा या छिले हुए अदरक का टुकड़ा सोते समय मुंह में रख के चूस लो, बलगम आसानी से निकल जाएगा। सूखी खांसी, कुरूप दमा मिट जाएगा और खांसी की गुदगुदी
बंद होकर नींद आ जाएगी। एक और विकल्प दे देता हूं, सूखी खांसी में पान बिना लगा हुआ के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवाइन रख के चबा चबा कर रस निकल जाओ तो सूखी खांसी मिट जाएगी। केवल अजवाइन 1-2 ग्राम खा के ऊपर से गर्म पानी पी के सो जाए, वो भी सूखी खांसी और दमे में, श्वास रोग में बहुत लाभ देगा। फेफड़े के रोग में अजवाइन का प्रयोग करने से कफ की उत्पत्ति कम हो जाएगी। अजवाइन का सेवन कफ नष्ट करके फेफड़े मजबूत करता है और छाती के दर्द में लाभ करता है। अब यदि किसी को कफ जम गया है, उसे आसानी से निकालना है, तो बेड़े की छाल का टुकड़ा मुंह में रख के चूसते रहो, खांसी मिट जाएगी और कफ आसानी से निकल जाएगा। खांसी की गुदगुदी दूर होकर नींद आ जाएगी। इसका एक विकल्प और है, अदरक को छील के मटर के बराबर उसका टुकड़ा मुंह में रख के चूस लो तो कफ आराम से निकल जाएगा। अब यदि आप बलगम साफ करना चाहते हैं तो इसके लिए सूखा आंवला और मुलेठी को अलग अलग बारीक करके चूर्ण बना लो, मिलाकर रख लो। इसमें से 1 चम्मच चूर्ण दिन में 2 बार खाली पेट सुबह शाम 2 सप्ताह आवश्यकता अनुसार ले लो। छत्ती में जमा हुआ कफ साफ हो जाएगा। इसमें क्या है विशेष, यदि इसमें जो चूर्ण बताया, चूर्ण में बराबर मात्रा में मिश्री का चूर्ण मिला लो और 6 ग्राम चूर्ण 250 ग्राम दूध में ले लो, तो जो गले में छाले हो जाते हैं, सोर थ्रोट, उसमें भी आराम मिल जाएगा। तो मैंने आपको खांसी के लिए बहुत सारे उपयोग बता दिए हैं, इनका आप उपयोग कीजिए। मेरे बताए सभी उपयोग निरापद है, अर्थात किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, जिसमें परहेज मैंने बता दिया है। मैं राजेश तालान, ब्रह्मचारी, गुरु शिष्य परंपरा से बना प्राणाचार्य। ओ